मेरी बेटी, तुम यहाँ से चली जाओ। ऐ शिकारी लोग बहुत जालिम होते हैं। एक शिकारी हर रोज की तरह शिकार करने के लिए जंगल में जाता है। वह चिड़ियों को पकड़ने के लिए साथ में कुछ दाने भी लेकर जाता था। उसे जिस जगह लगता था कि यहाँ पर चिड़िया आती हैं, उसी जगह पर दाने डालकर ऊपर से अपनी जाल डाल देता था ताकि चिड़िया आए और कुछ दानों के लालच में उसकी जाल में फंस जाएं। वह चिड़ियों को पकड़कर बाजार में ले जाकर अच्छे दामों में बेच देता था। उसी जंगल में मैना चिड़िया अपनी बेटी के साथ में रहती थी। वह दोनों हर रोज एक नई दिशा में दाना खोजने के लिए जाती थीं। इससे यह होता था कि उन्हें खाने के लिए हर रोज कहीं ना कहीं से दाने का जुगाड़ हो जाता था। एक दिन वह दोनों दाने की खोज में काफी दूर आ जाती हैं, जहां पर उन्हें कुछ ही दाने मिलते हैं। मम्मी, आज तो हमें दाने के कुछ ही टुकड़े मिले हैं। इससे तो हम दोनों की भूख भी नहीं मिटेगी। चिंता मत करो बेटी, अगर ऊपर वाले ने हमें भेजा है तो हमारे खाने की जुगाड़ कहीं ना कहीं से वही करेगा। वह दोनों जैसे ही आगे बढ़ती हैं, आम से लदे उन्हें एक पेड़ दिखाई देता है। बेटी, मैंने बोली थी ना कि हमारे खाने की जुगाड़ ऊपर वाला कहीं ना कहीं से करेगा। हाँ मम्मी, हमें तो खाने के लिए बहुत सारे फल मिल गए और हम हर रोज इसी पेड़ पर आया करेंगे। समय बीत जाने के साथ साथ पेड़ से सारा फल भी खत्म हो जाता है और वह दोनों फिर से भोजन की तलाश में एक नई दिशा में उड़ जाती हैं। बहुत दिनों से एक ही जगह पर दाना डालते डालते सभी चिड़ियों को मालूम पड़ गया है, जिससे मेरी जाल में कोई भी नहीं आती। तो मैं क्यों ना आज दूसरी दिशा में दाने डालकर देखूं। शिकारी उसी दिशा में दाने डालता है जिस दिशा में मैना और उसकी बेटी आई थी, और चिड़िया को थोड़ी ही दूर पर दाने के कुछ टुकड़े दिखाई दिया। मम्मा, वहाँ पर देखो, वहाँ पर तो बहुत सारे दाने पड़े हैं। मम्मा, आज भी हमारे लिए दाने का इंतजाम हो गया। वह दोनों जैसे ही दाना चुनने के लिए आगे बढ़ती हैं, तभी मैना चिड़िया को शिकारी दिख जाता है और मैना चिड़िया बहुत ही सूझबूझ से अपनी बेटी को लेकर वहां से उड़ जाती है। थोड़ी ही दूर पर उनको एक किसान की फसलों से लदी खेती दिख जाती है। वह दोनों बहुत ही खुश हो जाते हैं। वह खेत मोहन किसान का था। मोहन किसान बहुत ही दयालु और ईमानदार व्यक्ति था। हर रोज की तरह वह दोनों आज भी खेत में दाने चुनने के लिए जैसे ही जाती हैं, उन्हें वह किसान दिख जाता है। मम्मा, आज तो खेत में किसान है और हम दोनों दाना चुगने के लिए कहाँ जाएंगे? हाँ बेटी, ये किसान भी बहुत जालिम होते हैं और आज हम दोनों दाना चुगने के लिए दूसरी दिशा में जाएंगे। चिड़िया दाने की खोज में जैसे ही दूसरी दिशा में उड़ने वाली थीं, तभी चिड़िया मोहन किसान को देखती हैं। चिड़िया को मोहन किसान अच्छा और दयालु लगता है। वह दोनों मोहन किसान के सामने ही उसकी खेत में दाना खाने लग जाती हैं। मम्मा, ये किसान बहुत ही दयालु और ईमानदार लग रहा है। हाँ बेटी, मुझे भी यह किसान दयालु और ईमानदार लग रहा है। हम हर रोज दाना चुनने के लिए इसी खेत में आया करेंगे। मोहन किसान को यह बात मालूम था कि उसके खेत में हर रोज दो चिड़िया दाना चुगने के लिए आती हैं और उसकी फसलों को बर्बाद करती हैं। ऐजी, जब आपको मालूम है कि फसलों को चिड़िया ही खराब कर रही हैं, तो आप क्यों ना जाल बिछा दे रहे हैं? अरे भाग्यवान, हमें किसी भी चीज को मिल बांट कर खाना और रहना चाहिए। हमारी तरह उनका भी पेट होता है और उनकी भी छोटे छोटे हम लोगों की तरह बच्चे होते हैं। वह लोग हमारे खेतों में नहीं खाएंगे तो कहाँ जाएंगे। इसी तरह मोहन के पत्नी को भी समझ आ जाता है कि हमें किसी भी चीज को मिल बांट कर रहना और खाना चाहिए। अच्छा ठीक है जी, आप तो सही कह रहे हैं, हमें एक दूसरे से मिलकर रहना चाहिए। इसी तरह फसल तैयार हो जाने के बाद मोहन किसान अपने फसलों को काट लेता है, और जब दूसरे दिन चिड़िया खेत में आती हैं तो फसल ना देखकर बहुत दुखी होती हैं। मम्मा, किसान ने तो अपनी खेती काट ली, अब हमको दाना कहाँ से मिलेगा? वह दोनों फसलों को ना देखकर दुखी होकर दाने की खोज में दूसरी दिशा में उड़ जाती हैं
और वह उड़ते उड़ते उस जगह पर पहुंच जाती हैं जहां पर शिकारी ने जाल बिछाई हुई थी। शिकारी के दिशा बदल देने से चिड़िया को मालूम नहीं पड़ा और मम्मा चिड़िया उस जाल में फंस गई। मम्मा, मम्मा ये तो जाल है। आप तो इस जाल में फंस गई हैं। अब क्या होगा? मेरी बेटी, तुम यहाँ से चली जाओ। ऐ शिकारी लोग बहुत जालिम होते हैं। चिड़िया के बच्ची को मोहन किसान की याद आई और वह जाकर मोहन किसान से सारी बातें बताई। मोहन किसान के लाख समझाने पर भी शिकारी चिड़िया को आजाद करने के लिए तैयार नहीं हुआ। फिर मोहन किसान ने शिकारी को लालच में लाने के लिए चिड़िया से कुछ बातें बताई। चिड़िया बिल्कुल उसी तरह करती है जिस तरह किसान ने बताया। ए जालिम शिकारी, तू मुझे छोड़ दे। मैं तुझे एक राज की बात बताऊंगी जिससे तुझे पूरी उम्र भर काम करने की जरूरत नहीं पड़ेगी और तू पूरा उम्र भर बैठकर खाएगा। चिड़िया की इतनी बात सुनते ही शिकारी लालच में आ गया और जैसे ही चिड़िया को पिंजरे से बाहर किया, मम्मा चिड़िया उड़कर दूर चली गई। शिकारी देखते रह गया। दोस्तों, अगर आपको हमारी कार्टून वीडियो कहानी पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।